नागपुर तशद्दुद के अहम मुलजिम और ज़िम्मेदार फ़हीम खान के घर पर बाज़ाब्ता तौर पर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का बुलडोज़र चलाया गया है। बता दें आपको कि 2 मंजिला फ़हीम के घर को मस्मार कर दिया गया है। 21 मार्च को फ़हीम को नोटिस जारी की गई थी, क्योंकि ये बताया गया है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के ज़रिए कि उनका घर जो है वो नक्शे में शामिल नहीं था और उन्हें जो है गैर कानूनी तामीरात हटाने का हुक्म दिया था। इसके बावजूद जो है फ़हीम खान ने गैर कानूनी तामीरात नहीं हटाई, जिसके बाद जो है अब फ़हीम खान का घर मुनहदम कर दिया गया है। बता दें आपको कि फ़हीम खान के घर को मुनहदम करने के बाद अब सोशल मीडिया पर ये बातें आम हो गई है कि यूपी की तर्ज पर अब महाराष्ट्र में भी बुलडोज़र कार्रवाई शुरू कर दी गई है। यूपी में पहले फसादात के मुलजिमीन या फसादात के इल्ज़ाम में गिरफ्तार मुलजिमीन पर ही बुलडोज़र कार्रवाई की जाती थी, लेकिन अब जो है यही अमल इसी तर्ज पर महाराष्ट्र में भी जारी कर दिया गया है। महाराष्ट्र में फ़हीम खान के खिलाफ जो मामला दर्ज किया गया था, उस पर जो है गद्दार वतन का केस भी दर्ज किया गया है। इसके साथ ही उसे जो है पूरे तशद्दुद का मुलजिम करार दिया गया है और इस मामले में आलमी साजिश का भी तार जुड़ने का अंदेशा पुलिस ने जाहिर किया है। इस मामले में तफ्तीशी एजेंसियां जांच कर रही है, मरकज़ी तफ्तीशी एजेंसियां भी अलर्ट पर है, जबकि फ़हीम खान का घर जो है मुनद्दम कर दिया गया है। अब सोशल मीडिया पर ये बातें आम हो रही है, क्या योगी के तर्ज पर महाराष्ट्र में भी दस्तूर से नहीं बुलडोज़र से इंसाफ होगा? इस तरह के सवाल जो है सोशल मीडिया पर किए जा रहे हैं, जबकि देवेंद्र फडणवीस ने यह वाज़ेह किया था कि मुलजिमीन के साथ जो है कोई भी तरीके से नरमी नहीं बरती जाएगी और अगर मुलजिमीन जो है अपने जुर्माना अदा नहीं करते हैं, जो उन्होंने वारदात अंजाम दी है, उनसे ही इमलाक की जो नुकसानात है उसकी भरपाई की जाएगी, मुआवजा वसूल किया जाएगा। अगर वो मुआवजा नहीं देते हैं तो उनका घर जो है न सिर्फ एक कुर्क किया जाएगा, बल्कि कई मरतबा जो है बुलडोज़र की कार्रवाई भी की जाएगी। जिस तरीके से यूपी में बुलडोज़र के तहत इंसाफ दिया जा रहा है, अब महाराष्ट्र में भी इस तरह का इंसाफ लाने की कोशिश की जा रही है, जबकि महाराष्ट्र जो है एक सेकुलर रियासत है और यहाँ जो है बुलडोज़र के ज़रिए इंसाफ की मुखालिफत भी की जा रही है और ये भी कहा जा रहा है कि फ़हीम खान पर अब तक इल्ज़ाम साबित नहीं हुआ है और वो मुजरिम करार नहीं दिया गया है। इससे पहले बुलडोज़र चलाना जो है वो दुरुस्त नहीं है, इस तरह की बातें सोशल मीडिया पर आम की जा रही है। जबकि फ़हीम खान से मुताल्लिक तफ्तीशी एजेंसियों और पुलिस का ये कहना है कि उसने ही फसाद को भड़काया और इसके साथ ही जो है औरंगज़ेब के मकबरे को लेकर जो एहतजाज विश्व हिंदू परिषद ने शुरू किया था, उसके बाद जो है यहाँ पर फ़हीम खान ने एहतजाज किया और शाम में मजमा इकट्ठा किया और मजमा जमा होने के बाद जो है ये इल्ज़ाम लगाया गया कि विश्व हिंदू परिषद ने जो चादर जलाई थी उसमें कुरानी आयत लिखी गई है, जबकि ये बताया जा रहा है वज़ीर आला मुसलसल ये कह रहे हैं कि ये जो है अफवाह थी और इसमें जो है कोई भी कलमे की चादर जलाई नहीं गई है। लेकिन जिस तरीके से वीडियो सामने आया है उससे यह महसूस होता है कि ये चादर जो है कलमे की चादर थी, लेकिन इसके बावजूद पुलिस और वज़ीर आला ये कहते हैं कि इसमें जो है कलमे की चादर की बेहुरमती नहीं हुई है और ना ही धार्मिक भावना आहत हुई है, जबकि पुलिस ने विश्व हिंदू परिषद के जो कारकुनान हैं उस पर धार्मिक भावना आहत करना यानी मजहबी जज्बात मजरूह करने का भी केस दर्ज किया है। इससे ये साबित होता है कि कलमे की चादर जो है वो जलाई गई थी और इसमें केस भी दर्ज कर लिया गया है। जबकि नागपुर में अभी अमन कायम है, लेकिन हसास इलाकों में अब भी कर्फ्यू जारी है। आज जो है भारी बंदोबस्त में फ़हीम का घर जो है मुनद्दम किया गया है और फ़हीम के घर को मुनद्दम करने के बाद जो है अब सोशल मीडिया पे तरह तरह की बातें आम हैं और लोग जो है इसे ये कह रहे हैं कि ये जो है बुलडोज़र कार्रवाई अब यूपी से महाराष्ट्र में भी आ गई है। जहां के इंसाफ की खास रिपोर्ट।